अंदर से टूटा हुआ शख्स कभी नॉर्मल नजर नहीं आएगा। मतलब उसके हर इमोशन में शिद्दत पाई जाएगी। हंसने लगेगा तो बहुत ज्यादा हंसेगा, चुप रहेगा तो गहरी खामोशी अख्तियार कर लेगा, खुद को दूसरों में एंगेज करेगा तो बहुत ज्यादा एंगेज होगा, और तना रहेगा तो किसी दूसरे का साया भी बर्दाश्त नहीं करेगा। तन्हाई का जहर बहुत जानलेवा होता है। आम इंसान ये जहर नहीं सह सकता, और जो ये जहर सह जाए वो इंसान आम नहीं होता।